हे फ्रेंड्स, आज का वीडियो एक एक्सप्लोजन बॉक्स के बारे में है जो मैंने अपने एक ऑर्डर पे बनाया है। वीडियो देखने से पहले गाइस प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर कीजिए आपको पसंद आया हो तो। यू गाइस फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो और ये एक्सप्लोजन बॉक्स आपको ऑर्डर करना है तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और इन्फॉर्मेशन सब कुछ दी है, आप देख सकते हैं। यू कैन प्लेस ऑर्डर एंड गाइस डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर माय वीडियो।